الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزیز طلبہ کرام امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 393 میں سپارہ نمبر 10 سے سورہ توبہ کی منتخب کردہ آیت 5 کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے جس میں کلام باری تعالی و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا ربط و تعلق آیت کو ذکر کیا جائے گا کلام مفسر کی تشریح و توضیح کرنے کی سعادت حاصل کریں گے اور ساتھ ساتھ درس پر ہونے والے اعتراضات کا جواب دینے کی کوشش کریں گے تو آئیے طلبہ کرام بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف بسم اللہ الرحمن الرحیم رب تعالی نے ارشاد فرمایا فَإِذَا سَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ آئیے طلبہ کرام سب سے پہلے اس آیہ مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ ربط اور تعلق جان لیتے ہیں علماء و مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ ان آیات مقدسہ کا پچھلی آیات کے ساتھ پہلا تعلق کچھ یوں ہے کہ پچھلی آیات میں معاہدہ والے مشرکین کی دو جماعتوں کی امان کا ذکر ہوا غداروں کے لیے 4 ماہ اور جو غدار نہیں بلکہ وفادار ہیں ان کے لیے 9 ماہ کی مدت کا ذکر ہوا اب ان مدتوں کے ختم ہو جانے کے احکام کا ذکر ہے گویا امان کے بعد پکڑ کا تذکرہ ہے دوسرا تعلق ان آیات مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ کچھ یوں ذکر اور بیان کرتے ہیں کہ پچھلی آیات میں ارشاد ہوا تھا کہ امان کے زمانہ میں معاہدین کفار سے کہیں بھی کچھ بھی نہ کہو آزاد پھرنے دو اب ارشاد ہے کہ یہ زمانہ گزرنے کے بعد انہیں کہیں بھی نہ چھوڑو نہ حل میں نہ حرم میں گویا نہ پکڑنے کے بعد نہ چھوڑنے کا تذکرہ ہے فقتل المشرکین حیث وجدتموہم تیسرا تعلق کچھ یوں ذکر کر رہے ہیں کہ پچھلی آیات میں امان عارضی کا ذکر تھا جس سے کفار سے دنیا میں چند ماہ امن سے رہ لیں یعنی عہد و پیمان کی امان اب ان کے لیے دائمی ایمان کا ذکر ہے جس سے وہ دنیا و دین میں ہمیشہ امن و ایمان سے رہ سکتے ہیں اور وہ کوئی اور نہیں وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانا ہے نماز وغیرہ کی ادائیگی کرنا ہے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ آئیے طلب کرام ربط و تعلق آیات کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کے ترجمہ کی طرف رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَإِذًا سَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ پس جب اشہر حرم یعنی حرام مہینے گزر جائیں اور وہ معاہدہ کی آخری مدت ہے تو مشرکوں کو قتل کرو جہاں پاؤ حل میں یا حرم میں اور ان کو قید کر لو اور ان کے قلعوں میں اور گھروں میں محصور کر دو یہاں تک کہ قتال یا اسلام کے لیے مجبور ہو جائیں
अरुण की खबर लेने के लिए हर घात में ताक लगाकर बैठो, यानी उनकी गुजरगाहों पर बैठो। कुल्ला के हवाले से बता रहे हैं, इसका नसब हज़्फ़े जार की वजह से है। फिर अगर वो कुफर से तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें, फ़खल्लू सबीलहुम, तो उनका रास्ता छोड़ दो और उनसे तारुज ना करो। बेशक अल्लाह तौबा करने वालों को मुआफ करने वाला और रहम करने वाला है। आइए तलब कराम तर्जमा के बाद बढ़ते हैं आज के दर्स की तशरीह तौदीह की तरफ। यहाँ से जिक्र किया जा रहा है कि ऐ मुसलमानों, जब ये मजकूरा मुद्दत जिनमें मुशरिकीन से जंग करना हराम था, यानी गद्दारों के 4 महीने और अहद पूरा करने वालों के लिए बकिया मुद्दत 9 माह गुजर जाए, तो फिर तुम आजाद हो, इन्हें कत्ल करो या इनको कैद कर लो, इनके मकानों कलों का मुहासरा करो, इनके रास्तों की नाकाबंदी कर दो कि वो ना तो कहीं निकलने पाए ना सफर करने पाए। जब तुम इन पर काबू पा लो मार दो, लेकिन अगर वो कुफर से तौबा करके मुसलमान हो जाए, नमाज पढ़ने लगे, अगर अमीर हो तो साल गुजरने पर ज़कात देने का इरादा कर लें, जिससे उनके सच्चे मुसलमान होने का सबूत हो जाए, तो उनके रास्ते खोल दो, उन्हें छोड़ दो। अब वो और तुम इस्लाम में बराबर और बरादर हो गए। ये हुक्म तो तुमको दिया गया, हम भी वादा करते हैं कि हम गफूर यानी गुनाह बख्शने वाले भी हैं और रहीम भी यानी रहमतें देने वाले भी हैं। अब हम उनको सजा नहीं बल्कि रहमतें अता फरमाएंगे। फइज़न सलखल अशहुरुल हुरुम फ़क़तुलुल मुशरिकीन, हुरमत वाले महीनों से कौन से महीने मुराद हैं, इसमें इख्तिलाफ है। एक राय तो यही है कि इससे मारूफ हुरमत वाले 4 महीने मुराद हैं, यानी रजब, ज़ीक़ाद, ज़ुलहज्जा और मुहर्रम। इमाम इब्ने कसीर ने कहा कि यहाँ अशहुरे हुरुम से मुराद वो हुरमत वाले महीने नहीं हैं, बल्कि 10 ज़ीहज्जा से 10 रबीउस्सानी तक के 4 महीने मुराद हैं। इन्हें अशहुरे हुरुम इसलिए कहा गया है कि एलाने बराअत की रूह से इन 4 महीनों में उन मुशरिकीन से लड़ने और उनके खिलाफ अकदाम की किसी को इजाजत नहीं थी। एलाने बराअत की रूह से ये तावील ज्यादा मुनासिब है। यहाँ पर एक एतराज होता है, व अकामु सलाता व आतव जका, मखसूस यही वो अमल मुराद नहीं है। ये दोनों अमल तो बतौर नमूना के जिक्र किए हैं, मुराद ये है कि मुसलमानों के साथ काम करने लगे। फोकाहा ने भी इस बात की तसरीह की है कि कत्ल से बचने के लिए वाकयातन नमाज पढ़ना और जक़ात देना जरूरी नहीं है, सिर्फ उन आमाल के वजूब का एतकाद रखना है, इसलिए कि नमाज का वजूब अपने वक्त पर होता है और जक़ात मालिक के निसाब पर साल गुजरने के बाद वाजिब होती है। फोकाहा ने इस बात की तस्दीक की है कि जजिया न लेना कुफ्फारे अरब के साथ मखसूस था, इसलिए यह आदम अखज़ो हसर और तख़लिया सबील का हुक्म उन्हीं के साथ मखसूस रहेगा, बाकी आम कुफ्फारों मुशरिकीन के लिए गिरफ्तार होने के बाद गुलामी में आ जाने का मसला अपनी जगह साबित और मुसल्लम है। आइए तलबा कराम तशरीहो तौदीह के बाद बढ़ते हैं आज के दर्स से हासिल होने वाले फवायद की तरफ। मुकरा यानी मजबूर का ईमान शरान मोतबर है, यानी अगर काफिर जंग की हालत में ईमान लाए तो उसे मुसलमान माना जाएगा, अगरचे डर से ही मुसलमान हुआ हो। ये फायदा हमें फइन ताबू से हासिल हुआ है, क्योंकि यहाँ तौबा को मुतलक रखा गया है, वो खुशी से हो या जबर से हो। दूसरा फायदा आज के दर्स से ये हासिल होता है कि नमाज और ज़कात मुसलमान हो जाने की अलामत है, क्योंकि ये दोनों काम नेकियों की जड़ हैं। ये फायदा हमें अकामु सलाता से हासिल हुआ है। तीसरा फायदा आज के दर्स से ये हासिल होता है, जो काफिर कैदी ईमान तो कबूल कर ले मगर नमाज न पढ़े, वो रिहाई का मुस्तहिक नहीं। ये फायदा फखल्लू सबीलहुम से हासिल हुआ है,
के आजादी को नमाज पढ़ने पर मौकूफ किया गया है। चौथा फायदा आज के दरस से यह हासिल होता है कि काफिर पर मुसलमान होते ही नमाज फर्ज है। नमाज सीखने के जमाने का एतबार नहीं होगा। अगर जोहर के वक्त ईमान लाया तो उसी वक्त नमाज पढ़े, जमात में ईमान के पीछे खड़ा हो जाए। अगर नमाज सीखने में कुछ दिन लगे तो उन दिनों की कजा करेगा। ये फायदा हमें व अकामुस सलाता से हासिल हुआ है। आइए तलबाए किराम फवायद के बाद बढ़ते हैं आज के दर्स पर होने वाले एतराजात की तरफ। पहला एतराज आज के दर्स के ऊपर ये होता है कि इस आया करीमा में अशूर हुरुम से मुराद मुहर्रम यानी रजब, जीकद, जिलहज और मुहर्रम हराम के महीने हैं। इन 4 माह के बाद मुशरिकीन को कत्ल करो। ये आयत मनसूख है, जैसा कि बाद मुफस्सिरीन ने ये कहा है। जवाब इसका यह है कि ये तफसीर कवी नहीं। अव्वलन तो इसलिए कि वो महीने मुसलसल नहीं, रजब और जीकाद के दरमियान 3 महीने हैं, शौबान, रमजान और शवाल, और इन्हीं 4 माह की मुसलसल अमान दी गई थी। दूसरा इसलिए ये कि अमान का ऐलान जीकाद में हुआ था जबकि मुशरिकीन ने हज किया। इस हिसाब से आखिर मुहर्रम तक 2 माह 20 दिन अमान होगी, ना कि 4 महीने। तीसरा इसलिए कि बिला जरूरत आयत को मनसूख मानना मुनासिब नहीं है, लिहाजा कवी यही है कि यहाँ अशूरे हुरुम से मुराद वही 4 माह हैं जिनकी उन्हें अमान दी गई। दूसरा एतराज आज के दर्स के ऊपर यह होता है कि फ़क़तुलुल मुशरिकीन क्यों इरशाद किया, अल काफिरी ना कह देते? क्या जिहाद सिर्फ मुशरिकीन पर होता है, बाकी कुफार पर नहीं? इसका जवाब ये देते हैं, यहाँ जिस किस्म के जिहाद का हुक्म है वो सिर्फ मुशरिकीन अरब पर ही होता है, दूसरे कुफार पर नहीं होता। यानी सिर्फ कत्ल या इस्लाम दूसरों के लिए, कत्ल, जिजिया और इस्लाम और गुलाम बनाना, लिहाजा अल मुशरिकीन फरमाना बिल्कुल दुरुस्त है। तीसरा एतराज आज के दर्स के ऊपर ये होता है कि इस आया में उन्हें छोड़ने की 3 शर्तें इरशाद की गई हैं। या तो नमाज की पाबंदी करें, जकात दें और साथ तौबा भी करें। जब ये 3 काम कर लें तो उन्हें छोड़ दो, तो लाजिम आएगा कि उन्हें मुसलमान होने के बाद भी 1 साल तक कैद रखा जाए। जब साल गुजरने पर जकात अदा करेंगे तब ही छोड़ा जाएगा। ये तो बहुत मुश्किल है। इसका जवाब ये देते हैं कि जकात देने से मुराद उसका इरादा कर लेना है, ना कि फिलहाल देना। ये इरादा उनके ईमान की अलामत होगा, जैसे रब ताला फरमाता है, वा अकीमुस्सला,